नमस्कार दोस्तों, आप सबको मेरा चैनल में स्वागत है। ये जो डिस्प्ले में दिखाई दे रहा है प्रॉब्लम, ये ज़्यादा से ज़्यादा वर्टिकल सेक्शन का एक कॉइल में खराबी होने के कारण से ऐसा प्रॉब्लम दिखाई देता है। ये आपको टीवी का पीछे का साइड दिखा रहा हूँ और ये ओपन कर रहा हूँ क्योंकि चेक करने के लिए आसानी हो जाए। अब ये ओपन हो गया और ये है ऊपर का साइड कॉइल का और ये नीचे का साइड है। ये तार है नीचे वाला कॉइल से आया हुआ है और ये नीचे वाला कॉइल का दूसरा तार है। अब हम मीटर ऊपर रखेंगे, उसके बाद इसको चेक करेंगे। ये जो है ना, ये मैंने वायर रखा है, रेड कलर का वायर रखा है, वो नीचे से आया हुआ एक वायर है और जो ऊपर वाला कॉइल का और नीचे वाला कॉइल का दोनों मिला के एक साथ में रखा हुआ है। हम इसको कॉमन करेंगे और ये दूसरा वाला कॉइल है, ये नीचे से आया हुआ एक है और ऊपर से आया हुआ है। इसको हम पहले ओपन करके रखा है, देखो अब हम इसको चेक करेंगे। ये जो है ना, इसमें कंटिन्यूटी दिखाया, वो 0.21 दिखा रहा है और ये है 0.21 दिखा रहा है। इसका मतलब ये ऊपर वाला कॉइल है ठीक है, और नीचे वाला में देखो ये नहीं दिखा रहा है। इसका मतलब ये क्या है कि नीचे वाला ख़राब है, ऊपर का ये सही है, ये दिखा रहा है। तो अब हम इसको ओपन करेंगे, जो ऊपर वाला कॉइल और नीचे वाला कॉइल को अलग अलग करेंगे। उसके बाद हम चेक करेंगे। ये देखो, इसको ऐसा खोला जाता है, इसको ऐसा खींच के निकालो और दोनों साइड में लॉक रहता है। ये इधर वाला साइड में भी रहता है, लेफ़्ट राइट दोनों साइड में लॉक रहता है। ये जो लॉक ओपन करने के बाद हम अब इसको नीचे वाला कॉइल को ओपन करेंगे। ये जो ओपन हो गया, ये साइड से भी ओपन करेंगे। ये दोनों साइड का ओपन होने के बाद ये निकल जाता है। अब देखो, इसमें कोई टूटा फूटा हुआ तो नहीं है। देखो ये जो कितना खिया लग गया, पूरा जम गया है। देखो ये दोनों इस कारण से वे ये जो खिया लगा रहता है ना, इसमें किधर ओपन भी हो सकता है। देखो अच्छी तरह से देखो, आगे पीछे ऊपर नीचे अच्छी तरह से देखो, इसको सफ़ा करके देखो तो इसमें ओपन भी हो सकता है किधर। देखो ओपन तो नहीं दिखाई दे रहा है ये। देखो अच्छा है, ऊपर से तो सफ़ा दिखाई दे रहा है, किधर ओपन नहीं है ये। अगर हो सकता है किधर इसके अंदर ओपन हो सकता है। अब एक बार इसको चेक करेंगे, कंटिन्यूटी दिखाता है कि नहीं। ये एक तार में एक रखेंगे और दूसरा तार में दूसरा रखेंगे। देखो ये नहीं दिखा रहा है, ये देखो इसमें कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब ये ओपन है। लेकिन इतना ज़्यादा तार इसमें लपेटा हुआ है। अब हम इसको ढूंढेंगे, इसका फॉल्ट कौन सा साइड में ओपन है, किधर ना किधर ओपन होता ही है इसका मतलब। तो अब हम इसको फॉल्ट ढूंढने में थोड़ा टाइम लगेगा। अब किधर से ओपन है, इसको हम उसको अच्छी तरह से देखेंगे। देखो अब इसको थोड़ा थोड़ा करके हम इसको आराम से देखेंगे। ये जो स्टिकर है इसको फेंक के हम इसको सफ़ा करेंगे फिर से। इसके अंदर टूटा भी हो सकता है, किधर टूटा हुआ है वो पता नहीं चलता है जब तक हम अच्छी तरह से इसको नहीं देखेंगे, अंदर तक नहीं फॉल्ट ढूंढेंगे तभी तक। ये जब फॉल्ट नहीं दिखाई देता है तभी तक ये किधर ख़राब है ये मालूम नहीं पड़ता है। ये देखो ऐसा आराम आराम से, फिर दूसरा नहीं टूटना चाहिए। और इसका जो बार वाला जो लिपटा हुआ कॉलर रहता है ना, तो उसको भी ओपन नहीं होना चाहिए। उसको जो बाहर से इंसुलेशन लगा हुआ रहता है, तो उसको छिल गया तो फिर शॉर्ट हो जाएगा, फिर दूसरा प्रॉब्लम निकल जाएगा। इसलिए आराम आराम से करने का कि जो कलर नहीं निकले। ये देखो इसमें वाइट है, इधर से हाँ ये वाइट दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि प्रॉब्लम इसमें ही है, इसमें ही हो सकता है। ये देखो इधर पूरा वो जंग लग गया, ये जम गया पूरा, शायद ये इधर ही टूटा हुआ होगा। इसके कारण से वो टीवी में फुल स्क्रीन नहीं आ रहा। अब हम इसको आराम आराम से ओपन करेंगे और ये ब्रश से सफ़ा करेंगे। इसमें जो है ना, ये किधर टूटा हुआ ही होगा इसमें। ये देखो ये अंदर है ना, इसलिए हमको उसको थोड़ा दिक्कत हो रहा है सफ़ा करने के लिए भी। और ये देखो इस साइड इधर ही टूटा हुआ है ये देखो निकल गया। ये है टूटा हुआ है।
इसके कारण से स्क्रीन फुल नहीं आ रहा था। अब हम ये दोनों वायर को कनेक्शन करेंगे, जो आयरन से सोल्डिंग करेंगे। देखो इसको थोड़ा, इसको ऊपर से ये जो तार है ना ये छोटा पड़ेगा, इसलिए हम इसको ओपन करेंगे। देखो इधर से ओपन करेंगे, इसको थोड़ा सा लंबा करेंगे, क्योंकि उधर जो है ना हमको दूसरा वायर जोड़ने के लिए थोड़ा दिक्कत हो जाएगा, इसलिए इसका एक लाइन ओपन करेंगे। देखो इसको ऐसा खोलेंगे, इसको थोड़ा सा ये टाइट हो गया ना, इसलिए नहीं आ रहा है। ये जो अब आ जाएगा, थोड़ा ढीला हो गया, अब आ जाएगा इसको। ये देखो आ गया। ऐसा खींचने में थोड़ा टूट भी सकता है, आराम से ध्यान दे के करने का। अब इसको दोनों थोड़ा सफ़ा करेंगे। इसको जो फाइल है ना, फाइल से घिस के सफ़ा करने पड़ता है, क्योंकि इसके ऊपर जो पेंट किया रहता है ना, पेंट किया रहता है जो शर्ट नहीं हो जाए, इसलिए पेंट किया रहता है। इसको ऐसा सफ़ा करेंगे। सफ़ा करने के बाद ये दोनों सटा के हम सोल्डिंग करेंगे। अभी सफ़ा हो गया पूरा। अब इसके दोनों सटाएंगे। सटाने के बाद इसको सोल्डिंग करेंगे। इसको ऐसा लिपट के एक बना दिया। अब हम इसको सोल्डिंग करेंगे। पेस्ट लगा दिया। पेस्ट लगाएगा तो अच्छा है उसको, क्योंकि सोल्डिंग किया हुआ अच्छे से पकड़ता है। अगर पेस्ट नहीं लगाएंगे तो अच्छे से नहीं पकड़ेगा। देखो ये सोल्डिंग हो गया। अब जो लंबा हो गया थोड़ा, सोल्डिंग के ऊपर जो अपना हाथ, मेरा हाथ के तरफ का वायर है ना, उसको काट के थोड़ा छोटा करेंगे। अब हो गया, देखो कनेक्शन हो गया। अब हम चेक करेंगे इसको। अब चेक करने के बाद ये 100% अब काम करेगा, मेरे को तो ऐसे लग रहा है। ये देखो अब ये थोड़ा सा या वो है ना, ऊपर का जो कलर है इसलिए अच्छी से नहीं दिखा देगा, इसलिए थोड़ा सफ़ा करेंगे तो आसानी रहेगा चेक करने के लिए। देखो अब दिखाएगा ये कंटिन्यूटी। ये देखो, देखा देखा देख लिया। ये देखो देखो हो गया ना, हो गया, ये हो गया, अब बन गया है। इसका मतलब ये कॉइल बन गया। अब हम इसको पिन करेंगे, ठीक है। देखो हो गया, बन गया ये 64। ऐसा ऊपर नीचे दिखा रहा है, लेकिन दिखा तो रहा है। अब देखो, अब इसको हम ज्वाइन करेंगे। जैसे ओपन किया था पहले, ऐसे ही इसको ज्वाइन करेंगे। ऐसे रखेंगे। ये देखो अब हम इसको इधर लगा दिया। अब हम लॉक लगाएंगे, दोनों साइड का लॉक लगाएंगे। ऐसा लॉक लगाने के बाद ये इधर ही चिपक जाता है। लॉक हो गया ये साइड का। अब इस साइड में लॉक लगाएंगे। ये लॉक हो गया, ये दोनों लॉक हो गया। अब ये जो है ना, ये नीचे का कॉइल है, जो नीचे वाला कॉइल जो हमने अभी उसको बनाया था ना, वही कॉइल है। ये नीचे से आया हुआ कॉइल है, और ऊपर का एक कॉइल और नीचे का एक कॉइल करके दो कॉइल एक पिन में चिपक जाता है, और दो कॉइल एक पिन में। ये देखो ये इसका ये है, ये ऊपर वाला का, और ये है, और ये नीचे वाला का है, और ये नीचे वाला का है। देखो ये ऊपर का एक और नीचे का एक, दोनों इसमें सोल्डिंग किया जाता है। देखो इसमें सोल्डिंग किया जाता है। अब मैं सोल्डिंग कर दूंगा इसको। ये सोल्डिंग किया, ऊपर का एक कॉइल है ये, और नीचे का एक कॉइल है। एक सिरा, जो एक सिरा निकाल के दोनों के एक साथ करके किया। और ये जो दूसरा वाला है, ये भी एक है, ऊपर वाला कॉइल का एक सिरा है, और नीचे वाला कॉइल का एक सिरा है। ये ऊपर का और नीचे का दोनों मिला के हम इसमें सोल्डिंग कर देंगे।
देखो ऐसा सोल्डिंग किया जाता है। देखो सोल्डिंग हो गया, अच्छे से पकड़ा ये देखो। ये थोड़ा लंबा हो गया नीचे वाला, जो हमने एक लाइन खोल दिया था ना, एक लाइन ओपन किया था, इसके वजह से वो थोड़ा लंबा हो गया था। और ये देखो ये वर्टिकल आईसी है। ये वर्टिकल आईसी से जो सिग्नल जाता है वो तो आपको भी पता होगा। ये जो जाता है 2 वायर से सिग्नल जाता है एक कॉइल में। देखो एक हरा वाला और एक पीला वाला कलर दोनों में जा रहा है, दो वायर से जा रहा है। वो ये जो है ना, ये हरा वाला वायर से आ रहा है। और इधर ये जो है ना, ये जो पीला वाला है ना, ये पीला वाला इधर के साइड में आता है, ये लेफ़्ट साइड में आता है, अपना लेफ़्ट साइड में। देखो ऐसा इसमें दिया जाता है। ये दोनों मिला के वर्टिकल सेक्शन का काम करता है। अब लगभग हमारा टीवी बन गया। अब हम एक बार लाइन देके सप्लाई देके इसको चेक करेंगे। ये देखो आ गया स्क्रीन। पहले आपने देखा था कि बीच में थोड़ा सा आ रहा था, लेकिन अब इसको ओपन कर, जो ओपन फॉल्ट था उसको बना दिया, उसको ज्वाइन किया। उसके बाद हमने उसको लगा दिया पिक्चर ट्यूब में और सोल्डिंग किया। अभी स्क्रीन फुल आ गया। देखो अब बन गया, ये टीवी हो गया। अब देखो हम इसको वीडियो सिग्नल का वायर दे रहे हैं। ये जो वीडियो है, ऑडियो वीडियो हम दे रहे हैं इसको। देखिए AB1 AB2, ये देखो। दोस्तों ये वीडियो देख के आपको ज़रूर हेल्प होगा। और आप अगर कुछ प्रॉब्लम है तो आप और भी प्रॉब्लम हमारा कमेंट में बता सकते हैं, हम आपको सॉल्व करने के लिए मदद करेंगे। ओके दोस्तों, अब हम दूसरा वीडियो में मिलेंगे। आपको ऐसा नया वीडियो और सिखाते जाऊंगा। ओके दोस्तों, बाय।